हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर। मैं आपको एक ऐसी ट्रिक बताने जा रही हूँ जो कि हमारे बच्चे को किसी भी बीमारी से, कफ हो, खांसी हो, जुकाम हो या फिर सर्दी हो, कैसी भी हो, उसे उसे हम जल्दी से दूर कर सकते हैं। ये देखिए, ये एक ऐसी ट्रिक है जिसमें मैंने लहसुन और शहद का उपयोग किया है। ये लहसुन की कली है एक, इसको मैं अच्छे से गैस पे सेक लूँगी। इसको मैं अच्छे से सेक लूँगी। इसको सेकने के बाद में ये शहद है, इसको मैं थोड़ा सा 2 बूंद चम्मच में ले लूँगी। इसको हम गरम करेंगे और लहसुन को अच्छे से क्रश करके, इसको अच्छे से पीस करके, इसको इस शहद में मैं मिक्स कर लूँगी। ये देखिए, मैंने इसको पीस के इसमें मिक्स कर लिया है। अब इसको मैं थोड़ा सा गरम करूँगी, हल्का गुनगुना। ये गुनगुना हो जाएगा। हम गुनगुना इसलिए करते हैं क्योंकि शहद गाढ़ा नहीं होना चाहिए। शहद को हम सॉफ्ट करेंगे, पिघाल लेंगे, इसको लिक्विड देना है ना बच्चे को, इसीलिए। ये देखिए, मैंने इसको गरम कर लिया है। ये मैंने इसको गरम करके इसमें मैं अपने बच्चे को दे दूँगी। ये देखिए, अगर आपको ये ट्रिक पसंद आती है